दोस्तों स्वागत है आपके सामरिया गोट फार्म पे। तो आज हम आपको दिखाने वाले हैं कटिंग के बच्चे, जो इनका बॉडी वेट की अगर बात की जाए तो 20 केजी से लेकर 30 किलो वाले अपने पास ये बच्चे हैं। अभी ये 80 पीस का लोट अपने पास अवेलेबल है, ब्लैक कलर के अंदर है। जैसे कस्टमर की रिक्वायरमेंट रहती है, जो महाराष्ट्र, हैदराबाद, तमिलनाडु, चेन्नई वाले जो कस्टमर आते हैं वो उनकी यही रिक्वायरमेंट रहती है कि ब्लैक कलर के बच्चे चाहिए। तो ब्लैक कलर के बच्चे हैं, डबल हड्डी शाइनिंग के अंदर माल है। बॉडी वेट मैंने बता दिया 20 से लेकर 30 किलो वाले बच्चे हैं और ऑल ओवर इंडिया ट्रांसपोर्टेशन सुविधा हो जाएगी। अपना फार्म का जो एड्रेस रहने वाला है वो राजस्थान अजमेर बस स्टॉप या रेलवे स्टॉप से 10 से 12 किलोमीटर की दूरी पे मात्र। और ये अपना जो एमपी और बॉम्बे वाला नेशनल हाईवे है 6 लाइन, उस पर अपना फार्म है सामरिया गोट फार्म। और जितनी क्वांटिटी में 250-300 पीस भी चाहिए तो कस्टमर को मिल जाएंगे। और वैसे अपने फार्म पे एनी टाइम 70-80 बच्चे एनी टाइम मिल जाएंगे, कभी भी आके ले जा सकते हो। जितने कस्टमर को चाहिए उतना इसमें भी आप पसंद करके ले जा सकते हो। जिस क्वालिटी का आपको चाहिए, डबल हड्डी का जैसा इनमें माल है तो उस हिसाब से पसंद करके ले जा सकते हो। ट्रांसपोर्ट सुविधा ऑल ओवर इंडिया मिल जाएगी। इनकी रेट की अगर बात की जाए मात्र 230 रुपये पर केजी। और पट्टी के हिसाब से कोई भाई लेना चाहता है तो अपने पड़ जाएगी ये 7,000 रुपये की पट्टी। और इसमें कोई हल्का लेना चाहता है तो 6,000 वाली पट्टी वाला भी माल मिल जाएगा। जैसे इन छोटे टाइप का चाहिए तो 6,000 वाली पट्टी वाला माल भी मिल जाएगा। और ऑल ओवर इंडिया ट्रांसपोर्टेशन अवेलेबल है अपने फार्म पे। अगर कोई कस्टमर 1-2 दिन रुकना चाहता है तो अपने फार्म पे रुक सकता है। अपने फार्म के बाजू में होटल है, वहाँ रुक सकता है। जैसा कस्टमर को कंफर्टेबल लगे वो रुक के आराम से संतुष्टि से माल लेके जा सकता है। ट्रांसपोर्ट सुविधा ऑल ओवर इंडिया हो जाएगी। छोटी गाड़ी ले जाना चाहता है तो बोलेरो पिकअप हो जाएगी, बड़ी आइसर वगैरह जो भी जितने जानवर की क्वांटिटी रहेगी उसके हिसाब से गाड़ी हो जाएगी। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। कमेंट करके जरूर बताइए वीडियो कैसी लगी। यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।